I won't comment on this. It's a waste of time for me. It's a waste of time for me. It has, Is it related to the brand? Just give me a question. Really, he's a very intelligent man. He will answer it. No, but it has to be, I'm supposed to speak about the brand, so we'll stick to the brand. But it's a little important. So have you? I may choose not to comment if it's outside the brand. Sure. So, yeah. So there have been reports that, you know, in the terms of the Me Too movement, you have taken a strong stand and have decided to drop Vicky Sadana's name in the wake of the allegations that has come against him. Maybe you want to say something about it? Not on this stage. Yes, there is a platform to talk about it, and I totally respect it. But on this stage, I'd like to just speak about the brand that I'm here to endorse. Thank you so much, sir. 2018 has been a great year for you. Two big releases, Parmano, which is your production, did extremely well. Satyameva Jayate brought all records in terms of box office. How do you see the year yourself, and how do you see 2019 shaping up for you? 19 is going to be my best year. Perfect. It's fantastic. Okay, let's go to the next question. What house is the shooting complete? No. August 15th ko release hogi. Brand which is my date? And again, I'd like to speak about the brand because today is a very special occasion for us. It's a great opportunity for you guys also. You try it. Nice word, yummy. I have Raw releasing next, uske baad Batla House, aur uske baad Anees bhai ke saath meri film shuru ho rahi hai comedy. Boom series mein aana chahenge aapko? I don't know. If offered, we'll see. You're keen. Are you going to offer me that role? Sir, main producer nahi. Toh main bhi nahi hu. We would love to offer. Main bhi nahi hu, so I can't say much. I'm the actor on that, so I can't say much. So as a producer, I will make films like Vicky Donor, Madras Cafe, Parmanu, Batla House. That is my space, because I think today the audience likes content, and I can, as a producer and actor, I can only give content, and I enjoy that. If you see Raw or you see Batla House, you'll understand what I'm saying. And I said this about Parmanu also. I said I'm going to give you content, and you see Raw, you see Batla House, it's so high on content, and I'm very, very proud of it. That's what I'll give you. I do not know about box office. I cannot tell you about box office. But I can promise you, you'll walk out saying it's an honest film. It's an honest film. Super, one last. So how brand conscious are you? What is the kind of research you do from your team before getting associated with brand? Yeah, good question. I endorse brands that I believe in. I won't endorse brands just for the sake of money. Very simple. So if it's this protein cookie, I believe in this brand. I think it's tasty, and I think it's healthy, and I think it's nutritious, so I'm endorsing it. You know, there has always been a debate as to whether if a brand goes wrong in the kind of promises that it makes, and if the consumers don't find it to be very good, should the celebrity be held accountable for it, the one who is endorsing the brand? Not necessarily, unless it's been positioned in a way where the celebrity is giving a wrong message out there. Here, we are giving a very clear message. We're giving facts about this. For example, I'm talking about this. We're saying there's no maida in this, because there is no maida in this. We're saying there is no trans fat, because there is no trans fat. We're saying there's proteins, there's fiber, there is omega-3, there's everything else, which actually does exist in this. So what we're telling you is, we're not forcing you to have it. We're saying it's a fantastic alternative. Why would you pick up a regular biscuit when you've got a better alternative today? And it's tasty. So that's the only... So I think I agree with you. At points of time, if a celebrity does not do his homework well, he could be held accountable, but not in this case. Last question. Sir, New Year, what plans are? Shooting. Christmas, New Year. Nikhil Advani is making me shoot till 31st December, and I'm shooting from 2nd Jan on. Christmas, how will you be seeing? Shooting. Any I'd love to wish the viewers Merry Christmas and a Happy New Year.
and I hope everybody works hard. Okay, all right. Energy to do more. बॉलीवुड में रणवीर सिंह, दीपिका, प्रियंका चोपड़ा सभी शादियां कर रहे हैं. अनुष्का, यू हैव स्टार्टेड द ट्रेंड ऑफ वेडिंग एंड वेडिंग सीजन है अभी बॉलीवुड में, तो आप क्या विशेष देना चाहेंगे अपने फ्रेंड्स? ये ट्रेंड ना मेरे बाप मां ने शुरू किया था. इसने तो ना ट्रेंड इसने कैसे कर दिया. अनुष्का ने शादी की तो सब शादी, ऐसे थोड़ा होता है, शादियां तो कब से हो रही हैं. तो रणवीर, दीपिका एंड आपके क्लोज फ्रेंड्स है प्रियंका एंड ऑल, सब शादियां सब करें. सब करें माशाल्लाह, बहुत अच्छा. मैं क्या करूँगा उनकी शादी में, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, मैं क्या करूँगा यार. वो करेंगे शादी, वो मजे करेंगे, वो करेंगे बच्चे, मैं क्या करूंगा. मैंने जो करना था कर चुका हूँ. आप जा रहे हो शादी में? बार बार शादी करता रहूं, ऐसे थोड़ा होता है. अनुष्का, आप क्या कहेंगे? यू हैव स्टार्टेड द ट्रेंड. जो ट्रेंड तूने शुरू किया था, होता इट्स लाइक एक ऐसा करते हैं, एक ऐसा करते हैं. मैंने ना एक साइट पे देखा हुआ है, क्या कहते हैं, ए और ने फॉर द ट्रेंड. ये और ने, तो जो इसने ट्रेंड शुरू किया है उसके लिए ये, किनके ये बोलो सब. इसने जो ट्रेंड शो किया है, शुरू किया शादियों का, इससे पहले जो एग्जिस्ट नहीं करता था, और तुम लोग कैसे पैदा हुए मुझे पता नहीं, बट सब बोलो ने ने ज्यादा है. तो तेरा ट्रेंड फिर फ्लॉप हो गया. आई थिंक व्हाट शी मींस द लेडी इज दैट अनुष्का'स वेडिंग वाज सो ब्यूटीफुली एंड क्लासली डन दैट इट री इंस्पायर्ड अस ऑल इन लव अगेन. एंड आई एग्री विद व्हाट यू आर सेइंग, बिकॉज़ आई रिमेंबर व्हेन आई सॉ दैट पिक्चर I got all sentimental and I was like, wow, yeah, that's so nice. And I know everyone felt that way because it was, there was so much beauty in that one picture. Everyone was looking at it and feeling that they were reminded of love again, you know, in that moment. You're right. I also felt it. Maine bhi dekha, main kaha Virat Kohli se meri shaadi honi chahiye. मुझे डराओ मत, डराओ मत मुझे, डराओ मत मुझे. मैं समझ गया आप सर, आप मैं सब सुन रहा हूँ. पहले मैं दीपिका और रणवीर को विश कर दूँ, गॉड ब्लेस देम एंड हैप्पीएस्ट एंड गुडनेस टू देम. आई थिंक वी रियली एंड जेन्युइनली आई विल से इट, बिकॉज मेरे लिए ये ना बहुत कमाल की. और मैं अभी बात कर रहा था एक दिन करुणा से और पूजा से, मैं एक बात कर रहा था कि ये श्रीदेवी जी, माधुरी जी, उनकी शादी हुई एक, जो मेरा फर्स्ट यू नो द पीपल हु गेव मी अ चांस टू एक्ट विद देम, एंड देन आई हैव ओनली फ्लावर्ड एज एन एक्टर एज अ स्टार बिकॉज ऑफ द लव दीज लेडीज हैव गिवन मी. एंड देन द सेकेंड generation came along who've got married, and now this is the third set of ladies who are getting married, and I get really really emotional when they get married. Just the other day I called Deepika also, and I want to give them a hug and say God bless you and be as happy as I've been in my married life, and my love to Deepika and Ranveer, and we'll all be there celebrating as and when they call us, because yeah. but really lots of love to them, and I've known Deepika, as a matter of fact both these ladies started their career with me, debuts, so that becomes even more special for me when they get married. Main pal post kitna bada karta hu, fir shaadi karke chale jaati hain, but God bless her, God bless her, and God bless Ranveer. Yeah, okay, one more, ladies and gentlemen, bahar bhi log wait kar rahe hain, one more question. One young days means तेरी क्या उम्र है? दाढ़ी को डाई किया ना तूने, डाई किया ना दाढ़ी तूने, फिर क्या बोल रहे हो मुझसे यंग एज, यंग एज. हाँ अब बोल रहा है कॉलेज डेज, कॉलेज डेज अभी. हाँ अब्बू बुढ़ा है ये. दो सवाल हैं, मैं आप दोनों से इंडिविजुअली पूछना चाहता हूं. कटरीना, आई हैव सीन यू प्ले सो मेनी रोल्स, लेकिन ओके
खूबसूरती छुपी रहे अच्छा थोड़ा लगता है यार. हाउ इज इट टू प्ले योर ओन प्रोफेशन ऑन स्क्रीन? वॉट यू आर इन रियल लाइफ वो रियल लाइफ से रियल लाइफ पे लेके आना वो मुश्किल था? वाज जस्ट लाइक वॉक इन द पार्क? सर आपका एक यस मैम आपकी ओके वेट वी विल कम टू द लेडी एंड देन वी विल कम टू यू सर. सर ये जैकेट फिट कैसे आ गई आपको? या सर That's it. Shah Rukh on your right. Viral picture. Shah Rukh, Shah Rukh. On your right, शाहरुख. उधर. Right, right. Like on your right, on your right. जी आपके right में शाहरुख जी. किधर किधर किधर. आपके right में शाहरुख जी. शाहरुख जी जब से film zero का teaser आया है तब से हमारे social media पर जो भी Indian cricketer जो है zero पर out होता है उसकी trolling की जाती है कि क्यों भाई आप zero को promote कर रहे हैं क्या? आपसे ऐसे जानना चाहूँगा कि वो ऐसे कौन से Indian cricketer हैं जिसे आप चाहेंगे कि ये zero पर out हो और थोड़ा सा और प्रमोशन हो हमारी फिल्म जीरो का? सर दिस इज फिजिक्स एंड मैथ्स मिक्स्ड टुगेदर. मैं तुझे बताता हूँ मैं जिस जगह पर मैं बैठा हुआ हूँ अगर मैंने इंडियन क्रिकेटर की छोटी सी भी कोई बात ऐसी बोली जो गलत है यहीं से तमाचा आएगा करके ऐसा मालूम है कहाँ बैठा हुआ. मुझे शर्म नहीं आ रही सवाल करते जानता कौन है ये? इसीलिए तो पूछा. ये मिसेस क्रिकेटर हैं और इनके सामने हम इंडियन क्रिकेट की कोई भी टीम की बात को छोटा कह सकते हैं? शर्म आनी चाहिए तुझको बेबी. वी मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. कैन वी ओके लिसन लेडीज एंड जेंटलमैन कैन वी आल्सो स्टिक टू द क्वेश्चंस ऑफ द फिल्म? आप तुम आ जाओ इनका भी लो. हाँ ऐसा बीच में रखो. रोल कर रहे हो? नहीं रोल सर रोल स्टार्ट. सो वी आर हियर फॉर द मूवी मौसम इकरार के दो पल प्यार के. मुझे मैं आपको सच बताती हूँ जहाँ प्यार मिलता है जहाँ इज्जत मिलती है मैं वहाँ ज़रूर जाती हूँ. और मैं राखी सावंत कभी ये नहीं सोचती अरे बड़े स्टार का प्रीमियर है या बड़ी फिल्में हैं तो ही जाऊँ. क्यों? फिल्में होती है कुछ कोई स्मॉल बजट की होती है कोई बिग बजट की होती है. प्यार को लेके कुछ जिंदगी में हो रहा है क्या? प्यार होने वाला है या हो चुका है या कोई है जो प्रपोज कर? प्यार तो मुझ में कुट कुट के भरा हुआ है. आपको कौन? बहुत प्यार है. दुनिया प्यार करती है आपको कोई ऐसे जो आजकल सबसे ज्यादा प्यार मुझे तनुश्री कर रही है. उसका प्यार बहुत उमड़ रहा है मुझ पर पता है कि नहीं आपको? इतना उमड़ रहा है उसका प्यार मुझ पर. ओफ गॉड. वैसे मैं सबसे प्यार करती हूँ मेरी बॉलीवुड से तो मैं बे इंतहा प्यार करती हूँ और मैं कभी किसी हमारी फिल्मों को कैटेगरी में नहीं डालती हूँ. सलमान खान शाहरुख खान अमिताभ जी हर जगह नहीं पहुँच सकते. अगर हर जगह हर फिल्मों में वो रहे तो नए कलाकारों को कब मौका मिलेगा? बॉलीवुड सबके लिए सबके लिए ये भी नए कलाकार हैं. ये इंडिया गॉट टैलेंट के ये लोग भी फाइनलिस्ट हैं. इतना बढ़िया परफॉर्म करते हैं. मैं बॉलीवुड में आई तो स्टार्टिंग में तो मेरा भी कोई नहीं था बट अपनी एक पहचान बनाई. अपनी कहते हैं ना कि यहाँ पे आके एक पहचान बनाई. ऐसा कोई स्टार नहीं होगा जिसके साथ मैंने काम नहीं किया होगा. रणवीर सिंह से लेकर रणवीर कपूर से लेकर आमिर सलमान सबके साथ मैं तो नहीं थी ना एक टाइम पे. तो इस दुनिया में आप कभी नहीं बोल सकते कि कौन नया कलाकार कौन सा बड़ा स्टार बन जाएगा. किसकी किस्मत किसको कहाँ ले जाएगी. हमारे मोदी साहब भी तो चाय बनाते थे. किसने सोचा था कि वो हमारे प्राइम मिनिस्टर बन जाएगी? कितनी मेहनत करी उन्होंने. आई रियली प्राउड ऑफ हिम.
ओके रणवीर सिंह का जैसे आपने नाम लिया शादी होने जा रही है उनकी दीपिका के साथ, क्या कहना चाहेंगे, क्या शुभकामनाएं? सो एक्साइटेड रणवीर, तुम्हारी शादी हो रही है एंड दीपिका से हो रही है, दिस इज शॉकिंग. जब हमने सोशल मीडिया पे देखा कि आपने ग्रीटिंग कार्ड भेजा सबको, वाओ, मैं तो इतना नाचली, मैं मेरे फ्रेंड्स हम लोग तो बहुत खलीवली हो गया दुनिया से मेरा, ये हम लोग डांस करने वाले हैं. नहीं, गुड लुकिंग अच्छे कपल साथ में दिखते हैं और वो मैरिज कर रहे हैं तो ये तो बहुत, कभी नहीं देखा था कि दो सितारे मिलते हैं, दो हंसों का जोड़ा. पहली बार ऐसा देखा कि दो सितारे, दो हंसों का जोड़ा, दोनों ही ब्यूटीफुल, दोनों ही टैलेंटेड स्टार्स. Wow, God bless them. And we are waiting उनकी next साथ में movie कौन से आने वाली है? Exactly. वो तो है शादी के बाद या शादी से. मैं सबसे पहले ये तरस रही हूँ कि दीपिका दुल्हन के ड्रेस में कैसे लगेगी, वो किसके ड्रेस पहनेगी दुल्हन का, मतलब सो एक्साइटेड हूँ कि वो किसका लहंगा पहनेगी, मतलब जो ब्राइडल कॉस्ट्यूम्स है. एंड रणवीर आप कैसे तो लगने वाले हो मामले में इतना जाने जाते हैं. बट रणवीर के लिए मैं डिजाइन करना चाहती हूँ एक ऐसा शादी का जोड़ा जो हर कोई देखता रह जाए. आप कब शादी करना है? क्या क्वेश्चन कर दिया, सलमान जी वाला क्वेश्चन हो गया. या और कुछ राखी जी से जो जो राखी जी से शादी करेगा ना बहुत खुश नसीब होगा. वाह, कौन है वो खुश नसीब, वो ढूंढना पड़ेगा सबको. ईशान कह रहा है ये देखिए मेरे दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं अभी तो ये भी हो गए हैं, ये ढूंढ ही रहे हैं. मैं सोच रही हूँ स्वयंवर पार्ट टू करने के लिए और बहुत जल्द गुड न्यूज दूंगी. क्या बात है, इस बार शादी जरूर करूंगी.